Bismillahirrahmanirrahim. शुक्र अल्लाह ताला के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहने वाला है। दिस इज मी आरिफ एंड यू आर वाचिंग माय YouTube चैनल। व्यूअर्स, आज की इस वीडियो के अंदर हम डीएचए क्वेटा के हवाले से आपको लेटेस्ट अपडेट्स प्रोवाइड करेंगे और आपको बताएंगे कि इस वक्त डीएचए क्वेटा के अंदर क्या प्राइसेस हैं फाइल्स की और किस फाइल के अंदर आपको इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। इस वक्त जो मार्केट के अंदर जो अभी फाइल्स के रेट्स हैं वो क्या चल रहे हैं और अर्ली बर्ड की बैलेटिंग कब होगी, तो ये तमाम जो टॉपिक होंगे आज की इस वीडियो के अंदर होगी। इससे पहले कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन पर जरूर क्लिक कीजिएगा ताकि आपको हर आने वाले लेटेस्ट अपडेट्स को आसानी मिल सके। आज डेट जो है 9 फरवरी 2022 और आज की इस लेटेस्ट अपडेट्स के मुताबिक जो डीएचए क्वेटा के अंदर जो एफिडेविट फाइल्स हैं, एलोकेशन फाइल्स हैं और अर्ली बर्ड की फाइल्स का रेट्स है वो आपको बताते चले। जो एफिडेविट फाइल है वो रॉन अबाउट आपको 93 लाख में आपको एफिडेविट ओपन एफिडेविट मिलता है। इसके अलावा जो एलोकेशन फाइल है वो 95 लाख के और अबाउट आपको एलोकेशन फाइल इस वक्त अवेलेबल होती है। और इसी तरह अगर हम अर्ली बर्ड की बात करें तो 2 करोड़ 25 लाख में आपको जो है अर्ली बर्ड की फाइल अवेलेबल होती है। तो यहाँ पे हम इसकी प्रीवियस रेट्स का कंपैरिजन करें तो वो लोग जिन लोगों को हमने यहाँ पे रिकमेंड किया, जिन लोगों ने यहाँ पे 78 75 में यहाँ बाय की, तो वो यहाँ पे बहुत ही फायदेमंद है। पिछले अगर 15 दिन के अंदर हम यहाँ पे देखें तो बहुत सारे लोगों को यहाँ पर हमने रिकमेंडेशन दी और जिनको हमने 75 टू 78 में फाइल लिखी थी एफिडेविट फाइल, और इस वक्त जो है उनकी एलोकेशन लेटर्स आने वाला है और उन्होंने यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली 1.5 मिलियन के और यहाँ पे जो है अच्छा एक जो है गेन कर लिया। मैं आपको प्रीवियस एक अपनी वीडियो का भी लिंक शेयर कर देता हूँ जिसमें मैंने आपको ऑलरेडी पहले बता दिया था कि इसका जो फाइल डेट है जब इसकी जो है डेट अनाउंस हो जाएगी कि जो इसकी ओपन एफिडेविट की क्लोज होने की डेट अनाउंस हो जाएगी 31 जनवरी थी, तो वो क्लोज होगी। उसके बाद जो है यहाँ पे फाइल्स का रेट जो है 10 मिलियन के राउंड अबाउट यहाँ पे पहुंच जाएगा। तो इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो प्रेडिक्शन की थी वो हम इसके ऊपर जो अल्लाह ताला ने हमें सुपुर्द किया और इस वक्त जो रेट है वो 95 के राउंड अबाउट पहुंच चुका है। अभी एफिडेविट फाइल जो है इस वक्त डीएचए ने अपनी फाइल्स की एफिडेविट फाइल्स की जो है डेट एक्सटेंड कर दी है। अभी भी यहाँ पे आपको बहुत अच्छा मौका है कि यहाँ पे आप फाइल खरीदें और इसको एलोकेशन में कन्वर्ट करवाएं। अब बहुत सारे लोगों का यहाँ पे क्वेश्चन होता है कि एफिडेविट एलोकेशन और अर्ली बर्ड फाइल्स के अंदर क्या डिफरेंस है, तो यहाँ मैं आपको इसका डिफरेंस थोड़ा सा ब्रीफ करता चलूं कि एफिडेविट फाइल्स जो होती हैं वो ओपन फाइल्स हैं जिसको जो है आपने जस्ट पेमेंट करनी है और उसको जो लेटर होगा जिस भी पर्सन के नाम पे होगा वो आपने अपने पास रख लेना है, वो आप उसके ऑनर फुली ऑनर आपके फुली ऑनर उसके हो जाते हैं। एलोकेशन फाइल जो है जस्ट लाइक दैट, जैसे प्लॉट हम ट्रांसफर करवाते हैं, एलोकेशन का जो प्लॉट ट्रांसफर करवाते हैं उसके ऊपर आपको सीवीटी, स्टैम्प ड्यूटी, एफबीआर तमाम जो टैक्सेस हैं वो पे करने पड़ते हैं। तो इसी तरह जो एलोकेशन फाइल है इसी तरह इसका तमाम प्रोसेस जो है जैसे प्लॉट हम ट्रांसफर करवाते हैं उसी तरह इसका प्रोसेस होता है। और अर्ली बर्ड का आपको बताते चले कि डीएचए ने एक अनाउंस किया था कि जो लोग इसकी फुल पेमेंट कर देंगे तो उस फाइल्स के कोई डेवलपमेंट चार्जेस नहीं लिए जाएंगे और इसके साथ जो है आपको यहाँ पे इसकी बैलेटिंग भी पहले की जाएगी, तो वो फाइल जो है अर्ली बर्ड फाइल्स कहलाती है। इस वक्त भी यहाँ पे आपको अच्छा चार्ज है, यहाँ पे आपको डीएचए क्वेटा के अंदर आप इन्वेस्ट करें। अगर हम एक साल पहले देखें तो 2.5 मिलियन के राउंड अबाउट यहाँ पे 1 लाख फाइल का रेट था, यानी 25 लाख में आपको जो है 1 लाख की फाइल मिलती थी डीएचए क्वेटा में, जो कि एक साल के बाद यहाँ पे 95 लाख के राउंड अबाउट यहाँ पे एक प्राइस गैप आ चुका है। तो आप देर न करें, अभी भी वक्त है यहाँ पे और इंशाल्लाह यहाँ पे जो है बहुत अच्छा गेन देखने में आ रहा है और इंशाल्लाह आने वाले कुछ मंथ तक जो है ये 11 मिलियन तक जो है एलोकेशन फाइल का रेट जाने वाला है। और इसकी अर्ली बर्ड की जो बैलेटिंग है इंशाल्लाह होपफुल है कि मार्च के एंड में जो है इसकी अर्ली बर्ड की बैलेटिंग आ जाएगी। जैसे इसकी व्यूअर्स अर्ली बर्ड की बैलेटिंग आएगी तो यहाँ पे फाइल्स के ऊपर बहुत ज्यादा जो गेन देखा जाने वाला है। अर्ली बर्ड की प्लॉट जब बन जाएंगे तो अप्रोक्सीमेटली 30 मिलियन तो कहीं भी नहीं गया जो अर्ली बर्ड की फाइल्स है, और इसके साथ एफिडेविट जो फाइल्स होगी और इसके अलावा एलोकेशन जो फाइल होगी वहाँ पे 12 to 13 मिलियन के राउंड अबाउट यहाँ पे एक्सपेक्टेशन की जा सकती है। जब अर्ली बर्ड की बैलेटिंग होगी तो यहाँ पे इंशाल्लाह
12 to 30 मिलियन की फाइल्स के ऑन बोर्ड आपकी फाइल जो है एलोकेशन बन जानी है। आप देर ना करें, यहाँ पे एफिडेविट फाइल्स खरीदें या एलोकेशन फाइल खरीदें। आप एफिडेविट फाइल खरीदते हैं तो उसको एलोकेशन फाइल जरूर कन्वर्ट करवाएं, क्योंकि उसका आपको ज्यादा फायदा है। इसके बाद 31 मार्च के बाद जो फाइल्स है वो दो तरह की फाइल्स रोटेट करेंगी, एक जो है 31 मार्च से पहले वाली एलोकेशन और जो है 31 मार्च के बाद की एलोकेशन। तो दोनों फाइल्स की प्राइसेस के अंदर डिफरेंस रहेगा। अगर आप DHA क्विटा के अंदर कोई फाइल खरीदना चाहते हैं या बेचना चाहते हैं तो आप हमें कॉल कर सकते हैं हमारे नंबर पे +9232182208। अगर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसको एक दफा लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों तक शेयर कर दें, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जो है इस इंफॉर्मेशन से मुस्तफीद हो सके। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, किसी नेक्स्ट DHA प्रोजेक्ट के हवाले से। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।